ज़िले कौंसल ठट्टा का हंगामी इजलास ज़िले चेयरमैन गुलाम कादर पलीजो की सदारत में हुआ, जिसमें तमाम ज़िले काउंसलरों ने शिरकत की। उस मौके पर ज़िले काउंसलर हमीद पवन ने खिताब करते हुए कहा कि ज़िला ठट्टा को आफतज़दा ज़िला करार देकर यहाँ हंगामी बुनियादों पर आवाम को रिलीफ दिया जाए। इन्होंने कहा कि ज़िले काउंसिल के पास 90 लाख रुपए की हंगामी बुनियादों पर खर्च करने की बजट पड़ी है, मगर पता नहीं वो बजट कहाँ खर्च हो रही है, उसका भी जवाब मेंबर जानते हैं। ज़िले काउंसलर फायज़ा खासकर ने कहा कि कोस्तानी इलाका जब पानी नहीं होता तब भी मुश्किलात में होते हैं और जब पानी आता है तब भी मुश्किलात में होते हैं, मगर यहाँ के हुक्मरान इस इलाके को नो गो एरिया समझकर कभी भी नज़र नहीं डालते। औरत काउंसलर राबिया पलीजो ने कहा कि कोस्तान में ज़िले भर से मवेशी लेकर लोग आते हैं, मगर अब हालत ये है कि वहाँ लोग भूख मर रहे हैं, जानवर बीमार है, इंसान बीमार है, बच्चे औरतें सब बीमार है, मगर किसी ने भी आज तक उनको नहीं देखा। माशूक बबर ने बोला कि हम यहाँ आकर सिर्फ दीवारों से बातें करते हैं, ज़िले का कोई भी अफसर हमारे इजलास में नहीं आता कि हम उसको ज़िले की सूरत हाल से आगाह करें कि ज़िले की सूरत हाल है क्या। जबकि आखिर में गुलाम कादर पलीजो ने कहा कि हम सबका फ़र्ज़ है कि आवाम को रिलीफ दें, आवाम की खिदमत करें, क्योंकि हमने आवाम से वोट लिए हैं और जब हम वोट लेते हैं तब हम आवाम के पास जाते हैं, तो हम बगैर वोट के भी आवाम के पास जाएंगे। रिलीफ फंड में रखी हुई रकम के साथ साथ जो काउंसलर है वो अपने हिस्से का भी कोई रकम रखकर उनके लोगों की खिदमत करें, क्योंकि लोग इस वक्त मुश्किलात में हैं और लोगों की मुश्किलात में हम उनके साथ रहना हमारा फ़र्ज़ है, क्योंकि उन्होंने हमें वोट दिए हैं, हम उनकी नुमाइंदगी करें। कैमरामैन शाहजेब जाखरो के साथ रशीद जाखरो, न्यूज़ मिरर ठट्टा।